मनीषा रानी ने ली अपने पापा के लिए एक न्यू कार। जी हाँ गाइस, वीडियो को लास्ट तक देखना। मनीषा ने मॉर्निंग में अपने इंस्टा पर एक स्टोरी डाली थी जिसमें लिखा था गेस्ट वेयर, और वो जा रही थी अपने घर बिहार। और मनीषा बिहार इसलिए गई थी क्योंकि उन्होंने अपने पापा के लिए एक नई गाड़ी लेनी थी, और होपफुली बहुत जल्द हमें इस पर एक नया ब्लॉग देखने को मिलेगा। तो कैसा लगा आपको मनीषा का न्यू गिफ्ट, कमेंट्स में बताना। वीडियो को लाइक करके ज्यादा से ज्यादा मनीषा के फैंस के साथ शेयर करना मत भूलना।